कुलसुमपुरा पुलिस स्टेशन हदूद के तहत 3 दिन की लगातार बारिश के सबब कदीम घर की बोसीदा दीवार गिर गई। मुस्तैदपुरा के इलाके घर के मालिक का नाम ताहिर बताया जा रहा है। आवाम से गुजारिश की जाती है, अगर आपका घर बोसीदा है तो फ़ौरन शिफ्ट हो जाए और नशेबी इलाकों से महफूज रहे। देखें ये रिपोर्ट। ब्यूरो रिपोर्ट, हैदराबाद TS न्यूज़। दीवार गिर के